यहाँ दादी के पास सबसे ताकतवर एक घोड़ा है। दोनों का जब भी सामना होता तो घोड़ा उसका मजाक उड़ाने लगता है। गाय दादा से रोते हुए सारी बात बताता है। यहाँ घोड़ा दादी से कुश्ती लड़ने को कहता है। दादी घोड़े की बात मानकर दादा के घर जाती है और दादा से गाय और घोड़े से कुश्ती करवाने को कहती है। दादा ने बोला जरूर, लेकिन मुझे कुछ दिन का समय दो। उसके बाद दादा गाय को ढेर सारे काजू, बादाम और केला खिलाता है और हर रोज सुबह सुबह 10 किलोमीटर की दौड़ लगवाता है। साथ ही गाय ने जिम करके अपना बॉडी लोहा जैसा बना लेती है। अब वही कमजोर गाय कुश्ती के लिए तैयार हो गई है। दादा सीना तान कर दादी के घर जाता है और बोला, बुलाओ अपने घोड़े को, मेरी गाय कुश्ती के लिए तैयार है। दोनों को एक मैदान में लाया जाता है और गाय फुल जोश में थी। लड़ाई शुरू होती है और घोड़ा गाय को उठाकर पटक देता है। यह देखकर दादा रोने लगता है क्योंकि आपने लाइक नहीं किया था। गाय को फिर से चांस देने के लिए लाइक करके कमेंट में जय गौ माता लिखें। Ha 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 ha!